सो गाइस, आज हम लोगों का जो काम है, हम लोग स्पीकर चेक करने वाले हैं अपने कैबिनेट में 2000 वाट का स्पीकर। यहाँ पे कुछ लोग आए हुए थे, भैया हम लोगों को कैबिनेट लेना है और अपना स्पीकर जो है चेक करना है 2000 वाट, इसमें कैसा रिस्पांस आएगा ऐसा करके। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग चेक करने हैं। यहाँ पे हम लोग भाइयों का स्पीकर जो है टाइट कर चुके हैं और यहाँ पे अपनी गाड़ी में ये हमारा न्यू कैबिनेट जो है लोड करवा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों की दुकान में चेक करते हैं, बनता नहीं, सिटी एरिया है तो देख सकते हो यहाँ पे आना जाना पूरा जाम हो जाता है। यहाँ पे हम लोगों का एक कैबिनेट लोड हो चुका है। ऐसे ऐसे करके हम लोग सारा कैबिनेट लोड कर लेंगे और चलेंगे कहीं बाहर में, अपने गांव तरफ चलेंगे, मतलब जहाँ पे हम लोग काम वाम चलता है वहाँ पे चलेंगे। वहीं पे हम लोगों का डीजे वगैरह भी है तो वहाँ पे चलेंगे और इस तरह से पूरा कैबिनेट वगैरह लोड कर लेते हैं। तो चलो अभी चलते हैं और चेक करते हैं कैसा रिस्पांस आता है। हम लोग 4 मॉनिटर लेके जाएंगे और इनका एम्पलीफायर और हम लोगों का जो एम्पलीफायर है वो लेके हम लोग जाएंगे। तो इस तरह से पूरा हम लोग सिस्टम जो है लोड कर लेते हैं। यहाँ पे तीसरा बेस भी लोड हो चुका है, एक ही बेस बचा हुआ है तो एक बेस भी लोड कर लेते हैं। और इस तरह से हम लोगों का पूरा हम लोग ये सिस्टम लगा देते हैं। 4 बेस और 4 मॉनिटर, ओनली 4 बेस और 4 मॉनिटर यहाँ पे हम लोग लगा देते हैं। यहाँ पे जो 2000 का वाट का स्पीकर लगा है फ्रंट में, और लाइनरे में हम लोग 400 वाट का स्पीकर डाले हैं असेंबल वाला, ठीक है। तो ये ऐसा टाइप का हम लोगों का पूरा ये सिस्टम दिखता है ऐसा। इसको अभी साउंड चेक करने वाले हैं। और एम्पलीफायर की बात करें तो एम्पलीफायर भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। ये हमारा स्पीकर और ये हमारा DjRajakwd कैबिनेट का लोगो, और ये ऐसा हम लोगों का मॉनिटर। तो 4 मॉनिटर है यहाँ पे और 4 बेस को यूज़ कर रहे हैं हम लोग। DjRajakwd में इसको बजाने वाले हैं। और अपना जो मॉनिटर है उसके लिए हम लोग लगाए हैं अपना BL7, और एक इनका भाइयों का सेटिंग है जो कि बिना क्रॉसओवर का चलेगा, और एक सेटिंग जो है अपना है जो कि क्रॉसओवर में चलेगा। तो भाई लोग बताते हैं कि हम लोग बिना क्रॉसओवर का यूज़ करते हैं और हमारी तरफ सभी लोग बिना क्रॉसओवर का यूज़ करते हैं। ये है इनका एम्पलीफायर DjRajakwd और हमारा BL7। तो ऐसा टाइप का पूरा हम लोग इसको रखे हैं और ज़मीन ट्रस के ऊपर इस तरह से इसको पट्टा मार के हम लोग सेट कर दिए हैं। और इनका भी एम्पलीफायर दिखाऊंगा। जो 4 बेस है वो 2000 वाट का है, जो कि DjRajakwd में चलने वाला है। और ये अपना BL7 में ये चारों मॉनिटर चलने वाला है। सभी को हम लोग 4 ओम पे कनेक्शन किए हैं, बेस को भी और अपने मॉनिटर को भी। तो इस तरह से वायरिंग करते हैं। ये अपना जो लाइनरे है, जो छोटा मॉनिटर है, भगवा मॉनिटर 1 नंबर लगता है, जब रखता है तो बजता भी है। तो ये इनका SM6 है। एक DA20 है साउंड स्ट्रेंजर का, ये देखो। तो इस तरह से इन लोग कनेक्शन करते हैं। और इधर पूरा हम लोगों का कनेक्शन हो रहा है DG का, वो वहाँ पे गाड़ी में DG रखाया हुआ है। और इधर कनेक्शन हो रहा है पूरा बोर्ड वगैरह का, ये देखो। तो ये है इनका कनेक्शन। ये लोग जो है SM6, उसके बाद ये साउंड स्टैंडर्ड का DA20 आता है और DjRajakwd। इस तरह से ये तीनों को आपस में कनेक्शन करके चलाते हैं। हम लोग जो है क्रॉसओवर से चलाते हैं, इन लोग जो है बिना क्रॉसओवर का चलाते हैं, तो समझ नहीं आता। तो चलो मैं आपको बिना क्रॉसओवर का भी साउंड चेक कराऊंगा और क्रॉसओवर के साथ भी साउंड चेक कराऊंगा। आप लोग बताना किसमें अच्छा बजेगा, ठीक है। अभी जो हम लोग साउंड चेक करेंगे वो बिना क्रॉसओवर का रहेगा और क्रॉसओवर के साथ अलग करेंगे। तो ये देखो, ये इनका पूरा सिस्टम है, ये ऐसा। और ये RSS इनका साउंड है और ये कनेक्शन कर रहे हैं इस तरह से। कनेक्शन DjRajakwd में इस तरह से कनेक्शन करेंगे और हम लोगों का कनेक्शन अलग रहता है। हो गया इनका कनेक्शन, मिक्सर से निकाले, DA20 में दिया, DA20 में एम्पलीफायर में बांटे। इस तरह से इन लोगों ने कनेक्शन कर दिया। यहाँ पे हम लोग DG का टेप लगा रहे हैं, बोर्ड वगैरह, बोर्ड को कनेक्शन कर रहे हैं। चलो मैं आप लोगों को इनका साउंड चेक सुनाता हूँ, फिर अपना वाला साउंड चेक सुनेंगे। अभी जो साउंड चेक सुनेंगे वो इनका कनेक्शन में साउंड चेक सुनेंगे। हेडफोन लगा लीजिए ज़्यादा साउंड क्वालिटी के लिए, ठीक है। चलो अभी साउंड चेक सुनते हैं फिर।
थे इनका सेटअप। अब हम लोग अपने सिस्टम में सेटिंग करने वाले हैं। और ये लोग जो है ऐसा गाना बजाए हैं कि इसमें कॉपीराइट क्लेम आ सकता है, लेकिन अगर नहीं आएगा तो आप साउंड सुन सकते हैं, आएगा तो म्यूट हो जाएगा वो। और अभी हम लोग अपना सिस्टम बजाते हैं और आप ईयरफोन लगा लीजिए और क्वालिटी आप लोग बताइए किसमें कैसा आ रहा है इनके सिस्टम में कि हम लोग जो सिस्टम डालें उसमें। चलिए चेक करते हैं। ऐसे एकदम बराबर ऐसे रखते हैं। Three frequencies. Kick frequencies. High frequencies. इतना तार आपको दीवार बहुत दीवार बनाने के लिए काफी है। से बोलिए जय श्री राम, जय जय श्री राम। दीवाना हो दीवाना, श्री राम का मैं दीवाना, दीवाना मैं राम का दीवाना मैं। Warning, go back. Last warning. Okay, get ready for war.